Okay, hey everyone, and welcome back to another brand new vlog. So first of all, आप सबको मेरी तरफ से हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। एंड आज का जो दिन है वो बहुत स्पेशल है भाई एवरी इंडियन के लिए, क्योंकि आज के दिन पे हम लोग को आज़ादी मिली थी। सो आज का दिन मेरे लिए भी बहुत ग्रेट है, क्योंकि आज मैं कुछ अलग एक्सपीरियंस करने जा रहा हूँ। और आप लोग को मैं बहुत दिन से व्लॉग्स में बोल रहा था कि भाई आई एम प्लानिंग फॉर समथिंग रियली ग्रेट। सो आज का ही वो दिन है भाई। आज हम लोग एक राइड पे जाने वाले हैं, और ये राइड बहुत ही बॉम होने वाली है गाइस। क्यों बोले तो आज हम लोग बहुत सारी प्लेसेस एक्सप्लोर करेंगे। एंड आज इंडिपेंडेंस डे के ओकेशन पे हम लोग फ्लैग्स लेके अपनी गाड़ियों पे लगा के एक बेसिक इंडिपेंडेंट राइड। Let me know, let me know, let me know, let me know it's all about you. Let me know, let me know. Take my eyes open to force reality. Why can't you just चल रहा भाई यहाँ पे फरारी फोटोशूट। भाई बोल के ले फिट अंदर करना पड़ता है। मेरे को भी बोल मैं ले तुम मोटा दिख रहा हूँ। अपना ब्रांड क्या है? जबरदस्त। sometimes I can't tell if my body belongs to me. जल्दी ओके सो अभी हम लोग रुके भाई, एक छोटा ब्रेक लिए। यहाँ पे हम लोग थोड़ा ब्रेकफास्ट करेंगे, फिर आगे जाएंगे। आप लोग सिनेमैटिक शॉट्स देखेंगे। आई होप आप लोग को अच्छे दिखाएंगे, टाइम लैप्स भी अच्छा दिखाऊंगा। सो अभी हम लोग यहाँ पे ब्रेकफास्ट करने रुके, ब्रेकफास्ट करेंगे, फिर अपने लोकेशन पे जाएंगे। और यहाँ पे पुलिस खड़े भी है पूरे, यहाँ पे सोशल डिस्टेंस को सब मेंटेन करना कहते हैं भाई। सो अभी जाएंगे, नाश्ता करेंगे। और बारिश बहुत हो रही थी तो हम लोग बाइक नहीं कार लेके आ गए भाई, आप लोग देख सकते हैं। तो हमारे पास टोटल 3 कार है और हम लोग 14 पीपल है। तो हम लोग जा रहे हैं अभी नाश्ता करने, नाश्ता करेंगे और मिलेंगे। अरे मैं पैसे तो भाई खराब सो तो मेरे को लोग और ये आप देख सकते हो सभी नाश्ता करने हम फेमस बेकरी और फेमस टी पॉइंट पे आए। ये हमारे मुजम्मिल भाई। थोड़ा लगेगा मेरे लिए आंटी बोल रहा हूँ। लेंस साफ कर रहे माँ की बहन की जो लेंस साफ करा के का धुंधला आ रहा क्या कर रहा वीडियो ले। दिख रहा है क्या? थोबड़े दिख रहे हैं किसके तो भाई इससे मिलो, ये है अलनवाज। हेलो फ्रेंड्स, क्या करना, चाय पी लो। चाय पी लो। इसको बहुत शौक है भाई वीडियो में आने का। इसकी इंस्टाग्राम की लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँ, जरा जाओ चेकआउट करो, फॉलो कर दो। बस है सेठ। बस भाई, थैंक यू खुश है सो ना मच। सेठ? अरे हाँ भाई, जबरदस्त। सो यहाँ पे भाई सबकी चाय पार्टी चल रही है। यहाँ बोलती ब्रैट्स गैंग जय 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 हिंद। जय हिंद बोलती ब्रैट्स गैंग। ये हमारे मलिक भाई है, ब्रैट्स गैंग के हेड, और सबका ध्यान उन्होंने रखते हैं भाई। हमारा प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट साहब हमारे फाउंडर है। ये सब मेंबर्स है भाई ब्रैट्स गैंग के। और सब चाय पी रहे अभी यहाँ पे, बहुत बढ़िया। ये सब इंडियन फ्लैग के बैच है भाई, जो एवरी मेंबर पहनेगा अभी यहाँ पे। देख इन अल्लाह पहन के दिखा, क्या बात है, गिरा दिया। ओके सो अभी हम लोग नाश्ता कर लिए और अभी हम लोग जा रहे जहाँ हमारा लोकेशन है। सो अभी आप लोग को मैं वहाँ जाके बताऊंगा कि लोकेशन क्या है, वहाँ पे क्या क्या चीज़ें हैं। सो फॉर दैट स्टे ट्यून्ड। ये ब्रैट्स गैंग है भाई, हल्ला मचा देती है, आतंक, अंगार, चिंदिया, मोमबत्तियाँ, अगरबत्तियाँ, इनके बच्चे उनके बच्चे सब खाली मौत डाल देते भाई इन लोग। सो अभी जा रहे हैं हम लोग, हमारी गाड़ियाँ यहाँ पे खड़ी हुई है। तो अभी जाएंगे सीधा हम लोग लोकेशन पे, और वहाँ पे जाके मैं आप लोग से मिलता हूँ। Take my eyes open to force reality. ओके सो जो लोकेशन है वो बहुत दूर है भाई। इट्स लाइक 150 किलोमीटर्स टू 200 किलोमीटर्स। सो अभी यहाँ पे हवा बहुत तेज़ आ रही है और मेरे पीछे टोल है, आप लोग देख सकते हैं। तो अभी हम लोग टोल क्लियर करें एंड जस्ट यहाँ पे आए, थोड़ा ब्रेक लेंगे बोल के, क्योंकि
कार में इतना बैठ के इतना लॉन्ग जाना बोल तो नहीं हो रहा भाई, तो हम लोग थोड़ा थोड़ा ब्रेक ले रहे और अभी सोचे यहाँ एक दो फोटो वोटो खींचेंगे और फिर आगे जाएंगे। सो अभी लोकेशन आने वाला है, बस थोड़ा ही दूर है, आप लोग को मैं पहुँचूँगा और लोकेशन क्या है, कैसा है, किधर है, कहाँ लोकेट होता है, वो सब मैं आप लोग को बताऊँगा। सो स्टे ट्यून। एंड चश्मे कैसे दिख रहे, असल में मेरे दोस्त के, मेरे नहीं है, तो इसीलिए क्लिप के लिए पहन लिया हमें। सो स्टे ट्यून। My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. ओके सो अभी हम लोग आ गए, बट अनफॉर्चुनेटली बारिश बहुत हो रही। एंड सेकंड थिंग इज, मैं आप लोग को बोल रहा था कि हम लोग कहाँ जा रहे, अभी तक सस्पेंस था भाई। तो अभी हम लोग कर्नाटका डिस्ट्रिक्ट में है। अल्लाह, ये प्लेस का नाम क्या है? एतिपोटला वाटरफॉल्स। एतिपोटला वाटरफॉल्स, आप लोग देख सकते हैं मेरे पीछे पूरे वाटरफॉल्स है। एंड यहाँ पे चारों ओर ग्रीनरी है और पूरा लाइक पेड़ों से, ग्रास वो सबसे कवर्ड है। उड़ता कते उड़ उड़ दबंग कते। तो ये है वही पीछे पूरा वाटरफॉल्स है और बारिश की वजह से मैं भी थोड़ा भीग गया एंड मेरा कैमरा भी ख़राब हो रहा, लाइक मेरा फ़ोन का जो कैमरा है वो। सो अभी हम लोग पूरा ऐसो है एंड अनफॉर्चुनेटली बारिश हुई, यही मेरे को नहीं पसंद। क्यों बोल तो इतनी अच्छी जगह पे आए, इतना लॉन्ग ट्रैवल करे, हम लोग कम से कम 200 किलोमीटर ट्रैवल करके कर्नाटका डिस्ट्रिक्ट में आए खाली ये वाटरफॉल्स देखने। और ये वाटरफॉल्स आप लोग को बरोबर नहीं दिख रहा होगा, मैं इसका एक सिनेमैटिक शॉट डाल दूँगा। Lately, yeah, just picking up daisies. Got 1 too many quarters in my pockets. Count 'em like the 4-leaf clovers in my locket. और यहाँ पे बहुत सारे लोग आ रहे एंड बहुत सारे लोग अपनी लाइफ को रिस्क भी कर रहे हैं। क्यों बोलते यहाँ पे थोड़ा ऐसे इंसिडेंट्स हुए जिससे लोगों की जान जा चुकी है। तो मैं नहीं चाह रहा हूँ कि आप लोग कोई विजिट कर रहे तो ये सब करो, क्योंकि ये जो स्टोन्स आप लोग देख रहे हैं ये बहुत स्लिपी है, तो आप जब भी पाँव रखोगे ना ये स्लिप हो जाएगा। तो मैं नहीं चाह रहा हूँ कि ये मेरे कोई भी व्यूअर के साथ होना, और आप आ रहे हैं तो कोई बड़ों के साथ आओ। आप लोग यहाँ देख सकते हैं इतनी बड़ी टीम के साथ आए हम लोग। सो हम लोग कोई बड़े के अंडर ही कर रहे हैं ये सब। तो मेरी भी रिक्वेस्ट है कि आप लोग आ रहे तो कोई बड़े के साथ आओ। एंड आप लोग मेरी हालत देख सकते हैं, मैं पूरा भीग गया। एंड गाइस ये सब मैं बस आप लोग को दिखाने के लिए कर रहा हूँ कि भाई मैं चाह रहा हूँ कि आप लोग भी ये सब देखो मेरे साथ, इसलिए मैं पूरा भीग रहा हूँ, मैं मेरी पूरी मेहनत कर रहा हूँ। तो आप लोग का भी फ़र्ज़ बनता है एक लाइक करो। तो दैट्स इट। तो आप लोग मेरे पीछे देख सकते हैं पूरे लाइक हिल्स के टाइप है एंड पूरा ग्रीनरी है एंड बहुत सुकून की जगह है भाई। ऊपर से रेन के ड्रॉप्स आ रहे छोटे छोटे। सो बहुत अच्छी फील आ रही है और अपने भाइयों के साथ पूरों के साथ बहुत मज़ा आ रहा है भाई।